بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله القادر المقتدر القدير والصلاة والسلام على السيد البشير النذير وعلى آله وأصحابه وبارسه آله أجمعين وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم. حضرات آئیے انتہائی محبت و خلوص کے ساتھ پیارے نبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود شریف کا نذرانہ پیش کریں. اللہم صلی وسلم و بارک علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم. حضرات بڑی خوشی اور سعادت کی بات ہے کہ اس ہفتہ واری پروگرام میں بڑے دلچسپی اور محبت کے ساتھ کچھ سیکھنے کے جذبے سے آپ لوگ تشریف لا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمارا بیٹھنا سننا قبول فرمائے اور اس کو ہماری نجات کا ذریعہ بنائے. ہم نے یہ محفل جو قائم کی ہے اس کا مقصد اسلام کے بارے میں جاننا ہے کہ اسلام کے بنیادی عقائد کیا ہیں، اسلام کس چیز کی تعلیمات دیتا ہے، کن چیزوں کو ماننے سے انسان مسلمان ہوتا ہے اور کس چیز کے انکار کرنے سے اسلام سے باہر ہو جاتا ہے. تو اس سلسلے میں ہم اسلام کے ایک اہم بنیادی عقیدے کی طرف اور اس بنیادی عقیدے پر ہم گفتگو کر رہے ہیں جس کا عنوان ہے توحید و شرک. توحید اور شرک کیا ہے، یہ ہم نے پچھلے تین ہفتوں میں جاننے کی کوشش کی تھی کہ توحید کا مطلب اللہ کو ایک ماننا ہے، ایک اللہ کی عبادت کرنا ہے اور کسی کو معبود سمجھ کر اس کے ساتھ کوئی بھی معاملہ کرنا یہ شرک کہلاتا ہے. اس سے پچھلے سنڈے کو ہم نے توحید اور تعظیم کے اندر کیا فرق ہے یہ جاننے کی کوشش کی تھی کہ توحید الگ چیز ہے اور تعظیم الگ چیز ہے. تعظیم ماں باپ کی بھی کی جاتی ہے، تعظیم رسول کی بھی کی جاتی ہے، تعظیم استاذ کی بھی کی جاتی ہے، تعظیم پیر کی بھی کی جاتی ہے اور تعظیم بڑوں کی بھی کی جاتی ہے. یہ دلائل سے ہم نے ثابت کیا. تو ہر تعظیم عبادت نہیں ہوتی ہے، عبادت الگ چیز ہے اور تعظیم الگ چیز ہے. تعظیم کے اندر کسی کے لیے کھڑا ہونا یہ بھی تعظیم ہے، کسی کی دست بوسی کرنا یہ بھی تعظیم ہے، کسی کی قدم بوسی کرنا یہ بھی تعظیم ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابہ نے کس طرح تعظیم کی ہے یہ بھی آپ نے جانا کہ ان کے لیے ادب کے ساتھ کھڑے ہو جاتے تھے، ان کی آواز پر اپنی آواز بلند نہیں کیا کرتے تھے، ان کے سامنے زور سے بولا نہیں کرتے تھے، اپنی نظریں جھکا دیا کرتے تھے، ان کے وضو کے پانی کی بھی عزت کیا کرتے تھے، آپ کے پسینے کی بھی تعظیم کیا کرتے تھے، آپ کے منہ مبارک کی بھی تعظیم کیا کرتے تھے، آپ کے قدم جہاں پڑ جاتے تھے اس قدم پر جو نشان پڑ جاتے تھے اس پہ ادباً اپنا پیر نہیں رکھا کرتے تھے، آپ کی طرف پیٹ نہیں کیا کرتے تھے. تو بہت اعلیٰ قسم کی تعظیم صحابہ اکرام کرتے تھے. اگر تعظیم شرک ہوتی تو یقیناً اللہ کے رسول صحابہ سے منع کر دیتے کہ کسی کے لیے کھڑا ہونا یہ جائز نہیں ہے، کسی کی دست بوسی کرنا یہ جائز نہیں ہے. یہاں تک کہ سیرت کی کتابوں میں آتا ہے کہ جب آپ کی والدہ جنہوں نے دودھ پلایا تھا حضرت حلیمہ، جب وہ آپ کے پاس آتی تھیں تو آپ کھڑے ہو جاتے تھے اور ان کے لیے اپنی چادر مبارک بچھا دیا کرتے تھے. اس سے معلوم ہوا کہ تعظیم الگ چیز ہے
और इबादत अलग चीज़ है। ये पिछले संडे में आपने तफसीली तौर पर ये दलाइल मुलाहिज़ा किए, मैंने हवाले भी दिए थे, बुखारी शरीफ के हवाले थे, अल्लाह की किताब के हवाले थे और दीगर जो किताबें हैं अहादीस की उनसे हवाले हमने दिए थे और जानने की कोशिश की थी कि तौहीद का मतलब क्या होता है और तज़ीम का मतलब क्या होता है। मुझे बड़ी खुशी हुई कि मेरे उस लेक्चर को हमारे भाइयों ने बड़े गौर से सुना और एक भाई ने एक सवाल पेश किया, जैसे कि हमने कहा ये दरसी प्रोग्राम है और दरसी प्रोग्राम में हर आदमी को सलीके के साथ, दलाइल के साथ, अदब के साथ सवाल करने की इजाज़त है। जब तक हम सवाल नहीं करेंगे उस वक्त तक हमें सही मालूमात का इल्म नहीं होगा। उन भाई साहब ने एक सवाल ये किया कि एक हदीस जो तिर्मिज़ी शरीफ की हदीस है और ये हदीस जो है वो 2755 और एक 2754 हदीस है और उस हदीस में ये फरमाया गया है कि किसी के लिए खड़ा होना ये गलत है, इससे हुजूर ने मना कर दिया है और जो किसी के लिए खड़ा हो तो उसके लिए मकाम जहन्नम को बताया गया है। वो हदीस क्या है वो मैं आपके सामने पेश करता हूँ और उसका मतलब क्या है ये भी पेश किया जाएगा। पहले आप वो हदीस सुन लीजिए। हदीस है मन सर रहू अन यतमस्सला लहुर रिजालु क़ियामन फल यतबव्वा मक़अदहू मिनन्नार, जिसको इस बात से खुशी हो कि लोग उसके लिए खड़े हों, जो चाहता है कि लोग उसकी ताज़ीम करें, इज़्ज़त करें और लोग उसके लिए खड़े हों, तो वह अपना मकाम, अपना ठिकाना जहन्नम को बना ले। यह हदीस आई तो पता ये चला और इससे ये मतलब निकालना कि किसी के लिए खड़ा होना ये तो गलत है, हुजूर ने मना फरमा दिया। क्यों? क्योंकि आने वाले को अगर खुशी हुई तो उसका मकाम ठिकाना क्या होगा? जहन्नम होगा। इनके अल्फाज ही बता रहे हैं कि यहाँ पर खड़े होने वालों पर हुक्म नहीं लगाया गया है। अल्फाज देखिए यहाँ पर, मन सर रहू, जो इस बात से खुशी महसूस करता है, इतराता है, फख्र करता है कि लोग उसके लिए खड़े हों। सर्रा का मतलब खुश होना। अन यतमस्सला लहुर रिजाल, के मर्द लोग जो हैं उसके लिए खड़े हो जाएं क़ियामन, तो वो जो खुश होता है लोगों के खड़े होने पर उसे अपना ठिकाना जहन्नम को बना लेना चाहिए। यहाँ ये हुक्म नहीं है खड़े होने वालों का क्या मकाम होगा, खड़े होने वालों से मना नहीं किया गया। यहाँ का क्या अल्फाज हदीस क्या बता रहे हैं? जो आदमी चाहता है, जो आदमी पसंद करता है, तो अल्फाज ही बता रहे हैं ये हुक्म किस पे लगाया गया है। जो आदमी चाहता है खड़ा होना, लेकिन जो खड़े होते हैं ताज़ीमन उन पे कोई हुक्म नहीं लगा है। चलिए अगर बिलफर्ज़ हम ये बात मान भी लें अपने भाई की कि भाई ये खड़े होने वालों को भी मना किया गया है और जिसके लिए खड़ा हुआ जा रहा है ताज़ीमन उनके लिए मना किया गया, अगर ये बात मान लें, अगरचे अल्फाज से ये ज़ाहिर हो रहा है कि हुजूर का मकसद जो है खड़े होने वालों पर तंबी नहीं की गई है बल्कि जो चाहता है उस पर ममानत है कि वो तुम चाह रहे हो, पसंद कर रहे हो कि लोग तुम्हारे लिए खड़े हों, तुम्हारी इज्जत करें, तुम्हारी ताज़ीम करें, तो तुम अपने मकाम को जहन्नम में ढूंढो, तुम्हारा मकाम जहन्नम में होगा। या हदीस खामोश है कि जो लोग खड़े हो रहे हैं उनके बारे में क्या हुक्म है? आज तो आलम यह है कि आप किसी कॉलेज में पढ़ें, किसी स्कूल में पढ़ें, किसी मदरसे में पढ़ें, जैसे ही उस्ताद या सर दाखिल होंगे सब खड़े हो जाते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि सारे के सारे जहन्नमी हो गए, बच्चे भी हो गए, उस्ताद भी हो गए। अगर यह माना मुराद लिया जाए, जब आपका राष्ट्रीय गान होता है सब लोग खड़े हो जाते हैं। जो सवाल कर रहे होंगे शायद अगर वो किसी चीज़ से वाबस्ता होंगे तो वो भी किस चीज़ लिए खड़े होते होंगे। माँ बाप के लिए खड़ा होना ही मना हो जाएगा, उस्ताद के लिए भी खड़ा होना मना हो जाएगा, पीर के लिए भी खड़ा होना मना हो जाएगा, किसी का इस्तकबाल करने के लिए बारात का इस्तकबाल करते हैं सब लोग आके, तो वो भी मना हो जाएगा। क्योंकि ममानत अगर होगी तो सबके लिए होगी किसी भी किस्म, क्योंकि वो ये समझ बैठे हैं कि खड़ा होना तो अल्लाह के लिए होता है। क़याम, अरबी में क़याम कहते हैं
खड़ा होना और क़याम जो है वो नमाज का हिस्सा है। जब नमाज का हिस्सा है तो इबादत हो गई, और जब इबादत हो गई तो इबादत सिर्फ अल्लाह की होती है। अल्लाह के अलावा अगर किसी के लिए खड़े होंगे तो शिर्क हो जाए, क्योंकि इबादत। अब ये उनकी गलत फहमी है, जहालत है कि उन्होंने क़याम को नमाज का हिस्सा बना दिया। तो हम उनसे सवाल करेंगे कि देखिए इबादत जो है आप कर रहे हैं, खड़ा होना यही इबादत नहीं है? लेटना भी इबादत बन जाएगा, बैठना भी इबादत बन जाएगा, क्योंकि ज़िक्रुल्लाह ये अल्लाह की इबादत है। जब अल्लाह की इबादत है तो अल्लाह क्या फरमाता है, अल्लज़ीना यज़कुरूना अल्लाह क़ियामन व क़ुऊदन व अला जुनूबिह, कि अल्लाह के बंदे खड़े होकर भी जिक्र करते हैं, बैठकर भी जिक्र करते हैं, और पहलू पर लेटकर भी जिक्र करते हैं। तो जब जिक्र करना ये इबादत हो गया तो खड़े होकर करना ये भी इबादत बन गया, बैठकर करना ये भी इबादत बन गया, और लेटकर करना ये भी इबादत बन गया। अब अगर ये इबादत बन गया तो किसी गैरुल्लाह के लिए, अल्लाह के अलावा किसी और के लिए खड़ा होना भी शिर्क हो जाएगा, तो फिर बैठना भी शिर्क हो जाएगा, और जब बैठना शिर्क हुआ तो लेटना भी शिर्क हो जाएगा। ये हमारी जहालत है कि हम अगर कोई चीज़ नमाज के अंदर हो रही है, अल्लाह के लिए हम खड़े हो रहे हैं, तो उसे माबूद समझ कर खड़े हो रहे हैं। अगर किसी बंदे के लिए हम माबूद समझ के खड़े हो जाएंगे तो शिर्क हो जाएगा, लेकिन बंदे को बंदा समझकर और ताज़ीमन अगर खड़े होंगे तो शिर्क नहीं होगा। तो इस हदीस का आपने मतलब समझ लिया, जो हमारे भाई साहब इसका मतलब ये निकालना चाहते हैं कि मुतलकन खड़ा होना ये अल्लाह की सिफत है और हुजूर ने मना फरमा दिया है, लिहाजा ताज़ीमन किसी के लिए खड़े नहीं हो सकते, तो बड़ी मुसीबत में पड़ जाएंगे। फिर हर चीज़ के लिए खड़ा होना क्या हो जाएगा, ममनू हो जाएगा। बहरहाल अगर उनकी हम बात मान भी लें बिलफर्ज़ कि खड़े होने वाले पर भी हुक्म लगाया गया है और जिसके लिए खड़ा हुआ जा रहा उसको भी मना किया गया है, तो आइए मैं एक हदीस आपके सामने पेश करता हूँ। ये हदीस जो है ये तो तिर्मिज़ी शरीफ की है, लेकिन एक हदीस बुखारी शरीफ की है। ये हदीस नंबर बुखारी का जो है 6262 है, याद रखिए ये बुखारी में हदीस आई है, और यही हदीस मुस्लिम शरीफ की है। बुखारी और मुस्लिम का दर्जा जो है तिर्मिज़ी से ऊंचा है, क्योंकि सबसे ऊंची किताब अल्लाह की किताब के बाद क्या है, बुखारी है, ये सब मानते हैं, ठीक है। तो अब बुखारी शरीफ में एक हदीस आई 6262, इसी तरह मुस्लिम शरीफ में एक हदीस आई 1768। जब खैबर फतेह हुआ तो वहाँ के लोगों को कैदी बनाया गया, अब उनके फ़ैसले की बारी आई तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि भाई तुम्हारे हलीफ़ हैं हज़रत साद बिन मुआज़। साद बिन मुआज़ ये अंसार के सरदार थे, क्या थे, अंसार कबीले के सरदार थे, और ग़ज़वा अहज़ाब जिसे ग़ज़वा खंदक भी कहते हैं, ये मुआहदा था यहूदियों के साथ कि अगर कोई मदीने पर हमला करेगा तो उसकी मदद नहीं करेंगे, हमारे साथ रहेंगे, ये मदीने वालों से मुआहदा हो चुका था। लेकिन जब ग़ज़वा खंदक हुआ तो मदीने के यहूदियों ने कुफ़ार व मुशरिकीन का साथ दिया, उस जंग में ये लोग शिकस्त खाई, हार गए। उसके बाद इनसे बात हुई कि भाई तुम्हारे हलीफ हैं साथ, जो वो फ़ैसला कर देंगे उस फ़ैसले पर तुम राज़ी हो जाओ। अब एक शख्स को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेजा, किन के पास भेजा, हज़रत साद बिन मुआज के पास, कि जाओ उनको बुला के लाओ। जब हज़रत साद बिन मुआज तशरीफ़ लाए और करीब हुए मस्जिद के, तो हुजूर ने फरमाया, क्या फरमाया, कूमू इला सैयदकुम औ खैरकुम, अरे अंसार तुम खड़े होकर अपने सैयद का इस्तकबाल करो, अपने सरदार का इस्तकबाल करो। देखिए ये अरबी का सीगा है कूमू, इसे आप अरबी डिक्शनरी में देखेंगे कुम कूमा कूमू, इसके माने खड़े होना, हुजूर खुद हुक्म दे रहे हैं। जब हुजूर किसी बात का हुक्म दें, और ये हदीस किसकी है, बुखारी शरीफ की है, मुस्लिम शरीफ की है, और किसको हुक्म दे रहे हैं, कूमू लिल अंसार, अंसार से कहा, काला लिल अंसार, अंसार सहाबा से कहा, क्या कहा अंसार सहाबा से, कि ये कहा कूमू इला सैयदकुम औ खैरकुम, अपने सबसे बेहतर आदमी और अपने सरदार की तरफ खड़े हो जाओ। तो तमाम लोगों ने खड़े होकर हज़रत साद बिन मुआज का इस्तकबाल किया। अब दोनों हुजूर के फरमान हैं, पहली हदीस अगर आपका मतलब हम ले लें कि खड़ा होना हुजूर ने मना फरमाया है, जो तिर्मिज़ी शरीफ की हदीस है, तो दूसरी हदीस ये बुखारी और मुस्लिम की है, और इसमें हुजूर ख़ुद हुक्म दे रहे हैं खड़े हो जाओ,
पता चला जो आप माना मुराद ले रहे हैं वो माना ये हदीस ख़त्म कर रही है, क्योंकि किसी एक हदीस को लेकर कोई माना तय करना ये बड़ा दुश्वार होता है। उस मौजू और उस टॉपिक की तमाम हदीसों को सामने रखने के बाद कोई नतीजा निकाला जाता है। अब हमने जो आपके सामने हदीस पेश की है ये बुखारी मुस्लिम की हदीस है, आप जो हदीस लेकर आए हैं वो तिर्मिज़ी की हदीस है, दोनों हदीसें सर आँखों पर हैं क्योंकि हुजूर का फरमान है। लेकिन ये हो नहीं सकता कि जिस चीज़ को अल्लाह के रसूल मना फरमाएँ उसी चीज़ को हुक्म दे दें। ये तो हम लोगों के कलाम में होता है, कभी कुछ निकालते हैं कभी कुछ निकालते हैं, तजाद हम बंदों के कलाम में होता है, अल्लाह और अल्लाह के रसूल के कलाम में तजाद नहीं होता है। क्यों? क्योंकि अल्लाह के रसूल की बात ही अल्लाह की बात है। वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयु यूहा, अल्लाह के रसूल अपने ख्वाहिश नफ्स से कोई बात नहीं करते हैं, जो वो बात करते हैं वो अल्लाह का कलाम हुआ करता है। तो ये कैसे हो सकता है कि एक मौके पर अल्लाह के रसूल ख़ुद मना करें कि किसी के लिए खड़े मत हो, खड़े हो गए तो जहन्नम तुम्हारा मकाम हो जाएगा, और दूसरे मौके पर ख़ुद अंसार से कहें कि अपने सरदार के लिए खड़े हो जाओ। पता चला कि हदीस समझने में हमें दुश्वारी हो रही है, हदीस का माना हम समझे नहीं। पहली हदीस के वो माना नहीं हैं जो हम मुराद ले रहे हैं, पहली हदीस के माना ये हैं कि अगर कोई शख्स तकब्बुर से अपने आप को चाहता है कि लोग इज्जत करें तो वो अपना मकाम जानना को बना ले, लेकिन अगर तकब्बुर नहीं है फ़ख्र नहीं है, लोग ताज़ीमन अपने आप खड़े हो जाते हैं तो इसके अंदर कोई ममानत नहीं है और जहन्नम का ठिकाना नहीं। अगर ये माना आप मुराद नहीं लेंगे तो अल्लाह के रसूल का कलाम खुद अल्लाह के रसूल से टकरा जाएगा। किसी एक कलाम को सही कहना और किसी दूसरे को गलत कहना ये हमारी जसारत नहीं हो सकती कि दोनों अल्लाह के रसूल के फरमान हैं, लेकिन दोनों का महल अलग अलग है, दोनों का महल अलग अलग है। पहली हदीस के माना कुछ हैं और दूसरी हदीस के माना कुछ हैं, और अगर हमने पहली हदीस के माना वो मुराद ले ली जो हमारे भाई मुराद ले रहे हैं तो इंतहाई दुश्वारी हो जाएगी। तो फिर क्लासों के अंदर तमाम मुशरिक नज़र आएंगे, हमारे बच्चे भी मुशरिक नज़र आएंगे, हम किसी का इस्तकबाल करेंगे शादी में तो वो भी मुशरिक हो जाएगा, वो भी इबादत बन जाएगा या हराम हो जाएगा। कम से कम हम अपने माँ बाप के लिए खड़े होंगे, उस्ताद के लिए खड़े होंगे, पीर के लिए खड़े होंगे, किसी के लिए ताज़ीमन खड़े होंगे तो क्या हो जाएगा? हराम हो जाएगा। अब आप सोचिए, खड़े होना अदने दर्जे का ताज़ीम है, उससे बड़ी ताज़ीम क्या है? दस्त बोसी करना। उससे बड़ी ताज़ीम क्या है? कदम बोसी करना। उससे बड़ी ताज़ीम क्या है कि किसी के वज़ू के पानी की ताज़ीम करना। उससे बड़ी ताज़ीम क्या है कि किसी के बाल की ताज़ीम करना। उससे बड़ी ताज़ीम क्या है कि किसी के कुल्ली की हुए पानी की इज्जत करना। और ये तमाम सहाबा इकराम हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कर चुके हैं, और जो सहाबा ने किया हो और हमारे नबी ने मना ना किया हो वह यकीनन सुन्नत होता है, वो शिर्क नहीं हो सकता। अब मैं आपके सामने जब खड़े होने की बात आ गई है तो फिर इस पर और अहदीस आप सुन लीजिए। क़याम ये अरबी का लफ्ज़ है, क़याम क्या है? अरबी का लफ्ज़ है। क़याम के उर्दू में माना आती खड़े होना। अब क़याम किस किस मकसद के लिए होता है तो उलमाए किराम ने क़याम की 7 किस्में बयान की हैं, इसकी कैटेगरी करी आप किस्में निकाली तो 7 किस्म का क़याम होता है। एक क़याम होता है क़याम इस्तक़बाल, किसी का स्वागत करते हैं, वेलकम करते हैं, किसी की खुशामदीद करते हैं, तो मेज़बान घर से निकाल कर दरवाज़े से किसी को बुलाता है, किसी के लिए सड़क पर जाता है और किसी के लिए बाहर जाकर इस्तकबाल करता है। तमाम सहाबा इकराम मदीने के ये बात सबके जहन में होगी, अल्लाह के रसूल का इस्तकबाल करने के लिए मदीने की औरतें बच्चे बूढ़े नौजवान मदीने से निकल कर जाते थे कि हुज़ूर कब तशरीफ़ लाएंगे। जब हुजूर के बारे में सुना कि अल्लाह के रसूल मक्के से हिजरत करके मदीने के लिए रवाना हो गए तो फिर मदीना खाली हो गया था। रोज़ाना सुबह को जाया करते थे सब इस्तकबाल करने के लिए, बस्ती छोड़कर मदीने के बाहर जाते थे, रात भर उनका इंतज़ार, उस रात तक इंतज़ार करते थे, जब हुजूर नहीं आते तो लौट जाते, सुबह फिर आते थे, और ये सब लोग बड़े बड़े टीलों पर खड़े होकर इस्तकबाल कर रहे थे। तो पता चला एक क़याम होता है क़याम इस्तकबाल, किसी का स्वागत करने के लिए किया जाता है। दूसरा ये क़याम होता है क़याम मोहब्बत, बेटे ने बाप को देखा या बेटी ने बाप को देखा वो खड़े होकर आ गई मोहब्बत से, या बड़े ने जो देखा किसी को, छोटे ने देखा कि हमारी बच्ची आई है घर से तो उसके लिए खड़े हो जाते हैं मोहब्बत से, ये इसे कहते हैं क़याम मोहब्बत। एक होता है क़याम फ़रहत, खुशी के लिए खुशी में खड़े हो जाना।
चौथी किस्म होती है क़ियामी इकराम ता इंसानी, किसी इंसान की तज़ीम के लिए खड़े हो जाना, वो इंसान चाहे यहूदी हो, नसरानी हो, गैर मुस्लिम हो, किसी तबके का रहने वाला है, किसी फ़िरक़े का रहने वाला, इंसानियत की तज़ीम करने के लिए खड़े हो जाना, ये भी मैं साबित करूँगा कि ये भी अहादीस से साबित है। एक क़याम होता है क़याम ज़िक्र, ज़िक्र करते वक्त खड़े हो जाना, अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं, रसूल का जिक्र कर रहे हैं और जिक्र करने में खड़े हो जाना, ये भी सुन्नत से साबित है। एक होता है क़याम क़याम सलाम, कि सलाम के लिए खड़े हो जाना, अल्लाह के रसूल पर सलाम तो सलात व सलाम फिर भेज रहे हैं और उसके लिए आप खड़े होकर भेज रहे हैं, तो इसे कहेंगे क़याम सलाम। अब सुनिए, पहला क़याम क्या हो गया, क़याम इस्तक़बाल, दूसरा क़याम क़याम मोहब्बत, तीसरा क़याम क़याम फ़रहत, चौथा क़याम क़याम तज़ीम, पाँचवा क़याम क़याम इकराम इंसानी, छठा क़याम क़याम ज़िक्र और सातवां क़याम होता है क़याम सलाम। तो अभी आपने क़याम तज़ीम तो पर हदीस देख ली, तज़ीमन किसी के लिए खड़ा होना, वज़ू ने ख़ुद हुक्म दिया अंसार साहबा को और अंसार साहबा से क्या कहा, कूमू इला सैयदकुम, अपने सरदार के लिए खड़े हो जाओ, अपने सरदार के लिए और जो तुम में सबसे बेहतर उसके लिए खड़े हो जाओ। बाज़ लोग इस हदीस का जवाब ये देते हैं कि वो बीमार थे तो उन्हें सहारा देने के लिए खड़े हो गए थे, तो सहारा देने के लिए किसी एक आदमी को खड़ा किया जाता है, पूरे कबीले को खड़ा किया जाएगा? ये जवाब आप दे सकते हैं जब ये हदीस हम पेश करते हैं कि हुजूर ने तो ख़ुद हुक्म दिया और ये कहा कि जब अपने सरदार के लिए खड़े हो इस्तकबाल करो और रसूल हुक्म दे रहे हैं तमाम, तो कहते नहीं वो बीमार थे, बैठा नहीं जा रहा था उन्हें घोड़े पर, तो उन्हें सहारा देकर मस्जिद में लाने के लिए एक लोगों ने कह दिया कि भाई उनके लिए खड़े हो जाओ, तो एक आदमी से कहा जाएगा भाई खड़े हो जाओ, दो आदमियों से कहा जाएगा, पूरे कबीले से कहा जाएगा कि आप जाइए उन्हें इस्तकबाल करके ले। और यहाँ क्या गया, काल अलिल अंसार, अंसार साहबा से कहा, जितने अंसारी मौजूद थे उस वक्त सबसे ये कहा कि खड़े हो जाओ अपने सरदार के लिए। तो ये क़याम क्या कहलाएगा, क़याम तज़ीम, कि उनकी इज़्ज़त, एक सरदार की इज़्ज़त है, तौक़ीर है, वो अपनी पूरी कौम का कबीले का सरदार है, अल्लाह ने उसे एक उर्फ़ी इज़्ज़त दी है, अज़मत दी है, लिहाजा उसका इस्तकबाल करो, तुम्हें बड़ा बनाया गया है और बड़ा किसी मनसब की वजह से बनाया गया, लिहाजा आप खड़े हो जाओ। तो क़याम तज़ीमी जो है वो अहादीस से साबित है। अब यही क़याम तज़ीमी क़याम इस्तकबाल भी कहलाता है, क़याम तज़ीमी क़याम इस्तकबाल से भी देते हैं, और क़याम इस्तकबाल साबित है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए लोग खड़े होकर टीलों पर खड़े हुए हैं और वो पढ़ रहे हैं तला अल बद्र अलैना। अब ये लेट के तो पढ़ नहीं रहे होंगे, अगर लेट के पढ़ेंगे तो ये भी शिर्क हो जाएगा, तो अब किस हैसियत से पढ़ेंगे, किसी का इस्तकबाल आप करेंगे, मेज़बान मेहमान का इस्तकबाल करेगा तो आपके नज़दीक बैठना भी शिर्क हो गया, लेटना भी शिर्क हो गया, खड़े होना भी शिर्क हो गया, तो आदमी किस तरह इस्तकबाल करेगा फिर भी, अब बताइए। तो ये जितने सहाबा इकराम मदीने से निकल कर गए थे हुजूर का इस्तकबाल करने के लिए, ये टीलों पर बैठ डाल कर लेटे या सोए नहीं थे, बल्कि खड़े होकर हुजूर का वेलकम कर रहे थे, स्वागत कर रहे थे। अब दूसरा क़याम जो होता है क़याम मोहब्बत, क़याम मोहब्बत क्या होता है कि मोहब्बत की वजह से बड़ा छोटे के लिए खड़ा हो जाता है। हमने अक्सर मौके पे देखा, हम खानकाह में मौजूद हैं, हमारे बड़े हज़रत वो मौजूद हुआ करते थे, एक खानकाह के शहज़ादे पढ़ने आए थे रदौली शरीफ से, उनकी उम्र होगी ऐसी 15-16 साल, लेकिन हमारे जो सिलसिले के बड़े बुज़ुर्ग हैं सैफुल्लाह अल मसरूर हज़रत के परदादा, उनकी दस्तारबंदी रदौली शरीफ में हुई थी उनकी खानकाह में, हज़रत अब्दुल हक साहिब तोशा रदौली। तो उसकी तज़ीम की खातिर जब भी वो सूफ़ी आफाक साहब उनका नाम है, जब भी वो हज़रत के पास से गुज़रा करते थे तो हज़रत तज़ीम खड़े हो जाते थे, वो इज़्ज़त किया करते, छोटे की इज़्ज़त कर रहे हैं मोहब्बत से। और हमने खानकाह में देखा कि हज़रत महाराज शरीफ के जो भी शहज़ादे आते, चाहे उम्र में कितने ही कम हों, मर्तबे में कितनी ही कम हो, लेकिन हुजूर हमारे हज़रत जो उनकी 10 बोसी कदम उसी किया करते थे, ये भी उनकी तौकीर देना है। अब अहादीस से, क्योंकि बुज़ुर्गों से तो आप बहुत से लोग खफा है कि उनकी कोई बात मानेंगे ही नहीं, उन्हें तो हर चीज़ अल्लाह की किताब में चाहिए या सुन्नत रसूल में चाहिए, इन्हीं से बात होगी, और मैं गुफ्तगू भी किताब व सुन्नत से ही कर रहा हूँ, लिहाजा दलील भी किताब व सुन्नत से हमें चाहिए, क्योंकि बुज़ुर्गों को तो मानते ही नहीं। ठीक है भाई, एक हदीस है, इस हदीस का नंबर आप नोट रखिए, यह हदीस तिर्मिज़ी शरीफ की है, तिर्मिज़ी शरीफ सियासत्ता की किताब है और यह हदीस नंबर है 3872 किताबुल मनाकिब। इस हदीस में आता है कि हज़रत अनस बिन मालिक कहते हैं, मा रईतु अहदन
अशबह समतन वला दल्लन वहदियन बि रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ी क़ियामिहा व क़ुदिहा मिन फ़ातिमत बिन्त रसूलिल्लाह, के अल्लाह के रसूल की चाल ढाल और आपकी सीरत सूरत में सबसे ज़्यादा मुशाबत उनकी बेटी फ़ातिमा रखा करती थी। जिस तरह हुजूर चला करते थे, हज़रत फ़ातिमा भी उस तरह चलती थी। जो हुजूर की सीरत थी, जो हुजूर की आदत थी, वो हज़रत फ़ातिमा के अंदर भी आदतें थी। शक्ल सूरत भी बड़ी मुशाबहत थी। ये कौन फरमा रहे हैं? हज़रत अनस बिन मालिक। अब कहते हैं वकानत इज़ा दखलत अलन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आती थी। हज़रत अली से उनकी शादी हो गई, अपने घर से मैके आ रही हैं, हुजूर के पास आती थी तो जब हुजूर देखते थे तो कामा इलैहा उनके लिए खड़े हो जाते थे। कामा यकूमों के माना आप अरबी डिक्शनरी में देखेंगे खड़े होने के, कामा माजी का सीगा है, पास्ट का सीगा है। वो खड़े हो जाते इलैहा, खड़े हो जाते। फ़क़ब्बलहा, और हज़रत फ़ातिमा की पेशानी पर बोसा दिया करते थे, हज़रत फ़ातिमा को चूमा करते थे। वह अजलसहा फ़ी मजलिसिही, और उन्हें अपनी जगह बिठाया करते थे। अब मैं आपसे पूछता हूँ कि हज़रत फ़ातिमा आ रही हैं और हुजूर उनके लिए खड़े हो रहे हैं, इस क़याम को क्या कहेंगे? ये क़याम मोहब्बत कहलाएगा। एक बड़ा नबियों का सरदार किसी के लिए खड़ा हो रहा है तो किसके लिए खड़ा हो रहा है? मोहब्बत के लिए। और ये अगर नाजायज़ होता खड़ा होना तो हुजूर खड़े होते? तो इसका मतलब है कि जो पहली हदीस आपने तिर्मिज़ी की पेश की है 2755, उसके माना वो नहीं है जो आप मुराद ले रहे हैं, क्योंकि ये भी तिर्मिज़ी की हदीस है और ये हदीस नंबर 3872 है। और इसमें क्या आया है कि हज़रत फ़ातिमा जब भी आया करती थी, वकानत इज़ा दखलत, जब दाखिल होती अलन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पास आती थी तो कामा इलैहा, हुजूर उनके लिए खड़े हो जाते थे। वक़ब्बलहा, और उनका बोसा लेते थे। वह अजलसा फ़ी मजलिसिही, और फिर क्या होता था? हज़रत अनस बयान करते हैं वकानन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और कभी ऐसा हुआ करता था कि हुजूर हज़रत फ़ातिमा के घर जाते थे, हुजूर हज़रत फ़ातिमा के घर जाते थे तो फ़ातिमा क्या करती थी? कामत मिन मजलिसिहा, वो अपने वालिद मोहतरम के लिए खड़े हो जाते थे। कामत, ये भी आया, वो कामा है, कामत, खड़ी हो जाती थी। फ़क़ब्बलत हू, और हुजूर का हाथ चूमा करती थी। वह अजलसत हू फ़ी मजलिसिहा, और हुजूर को अपनी जगह में बिठा दिया करती थी। तो बेटी का, जब बेटी आ रही है तो हुजूर खड़े होते हैं, ये क़याम क्या कहलाएगा? क़याम मोहब्बत। और जब हुजूर उनके घर जा रहे हैं तो बेटी खड़ी हो जा रही है, इसे क्या कहेंगे? क़याम ताज़ीम। ये अज़मत की वजह से, ताज़ीम की वजह से हज़रत फ़ातिमा हुजूर के लिए खड़ी हो जा रही हैं। कौन सी ये दोनों हदीसें? और तिर्मिज़ी शरीफ की है। तो पता ये चला कि खड़ा होना जो मना किया गया है उसका वो मकसद नहीं है जो मकसद हमारे बाज़ लोग समझते हैं, या समझते मकसद सही हैं लेकिन दूसरों को गुमराह करने के लिए कहते हैं। ताज़ीम किसी की नहीं की जाएगी, ताज़ीम तो सिर्फ अल्लाह की होती है, और ताज़ीम जो है वो अल्लाह की होगी। क़याम ताज़ीमन अल्लाह के लिए हुआ करता है, लिहाजा किसी के लिए करना ये गलत है, लिहाजा वो किसी के लिए खड़ा होना ये हराम करार देते हैं। और बाज़ लोग तो जहालत में उसे शिर्क कह देते हैं। अब आगे आइए, मैं एक हदीस और पेश कर दूँ। कह रहे हैं रान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन्निसा वस्सिबियान मुकबिलीन, और ये हदीस बुखारी शरीफ की, कौन सी किताब की है? सही बुखारी की है। हदीस नंबर भी आप जहन में रखिए 3574, कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब औरतों को, छोटी छोटी बच्चियों को, छोटे छोटे बच्चों को आते हुए देखा करते थे, और ये अंसार की बच्चियाँ हुआ करती थी। अंसार साहबा जो थे, मदीने के रहने वाले थे, इनकी बहुत खिदमात हैं, उनसे बेपनाह हुजूर मोहब्बत किया करते थे। तो उनके छोटे छोटे बच्चों को, बच्चियों को आते हुए देखा करते थे, तो मिन उर्स किसी भी प्रोग्राम से वापस आ रहे हैं, तो हज़रत अनस कह रहे हैं फ़क़ामन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुतमस्सिलन, तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुशी से खड़े हो जाते थे, बच्चों के लिए खड़े हो जाते थे, बच्चियों के लिए खड़े हो जाते थे। और आज छोटे अगर बड़ों के लिए खड़े हो जाएँ तो वो भी आँखों में खटक रहे हैं। और यहाँ हुजूर जो इतने बड़े अजीम रसूल हैं कि हज़रत जिब्रील अमीन अपनी आँखों को जिनके तलवों पे मले, जो वजह कायनात है, जिनकी रज़ा को अल्लाह अपनी रज़ा कह रहा है, जिनकी नाराज़गी को अल्लाह अपनी नाराज़गी बता रहा है, जिनकी इताअत को, फर्माबरदारी को अल्लाह अपनी फर्माबरदारी कह रहा है, जिनकी मोहब्बत को अल्लाह ऐन ईमान कह रहा है,
आज वो छोटे बच्चों बच्चियों के लिए खड़े हो जाते हैं और क्या कहा करते थे, अंतुम मिन अहब्बिन नासी इलैया, तुम मुझे बहुत महबूब हो, तुम मुझे बहुत पसंद हो, तीन मर्तबा ये अल्फाज कहा करते थे। इससे पता चला इस क़याम को भी क्या कहेंगे, क़याम मोहब्बत, क़याम मोहब्बत हो गया। अब ये एक हदीस और सुन लीजिए, इमाम अबू दाऊद ने एक बाब कायम किया है और वो बाब का नाम ही ये रखा है, बाबुर रजुल यकूमुर रजुल युअज़्ज़िमुहु बिज़ालिक, कि एक आदमी दूसरे आदमी के लिए अज़मत के तौर पर खड़ा हो, और इसमें ये हदीस लेकर आए। अब तीसरा क़याम, क़याम जो कहलाएगा क़याम फ़रहत, क़याम फ़रहत खुशी का क़याम, ये तो क्या का था, ये मोहब्बत का था, ये खुशी का क़याम होता है। हज़रत अली के एक भाई हैं जिन्हें जाफ़र तैयार कहते हैं, जाफ़र तैयार, एक जंग के मौके पर आपके दोनों हाथ कट गए थे और आप शहीद हो गए थे, तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि जाफ़र जन्नत में हैं और अल्लाह ने उन्हें दो बाजू पर दिए हैं, वो जन्नत में सैर कर रहे हैं। उसी वक्त से उनका नाम पड़ गया जाफ़र तैयार, तैयार कहते हैं उड़ने वाले को। ये हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु के भाई हैं, अबू तालिब के बेटे हैं। जब पहली हिजरत इन्होंने हबशे पर करी, सबसे पहले हिजरत करने वाले जो थे मदीने, हिजरत नहीं हुई है पहली, पहली हिजरत हुई है हबशे में, नजाशी बादशाह जो वहाँ का था। जब वो मुसलमान मदीने में आ गए और खैबर फतेह हुआ 8 हिजरी में, जैसे ही हुजूर को खैबर की फतेह की खुशी मिली, उसी वक्त हज़रत जाफ़र भी आए, कहाँ से, हबशे से मदीने आए। तो उसमें लिखा है तलक्काहुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे ही हज़रत जाफ़र बिन तैयार, जाफ़र को तैयार को देखा तो कह रहे हैं फतलक्काहू, तलक्का के मतलब है मिलना, मुलाकात करनी हो, मुलाकात के बाद क्या, फ़ानक़ फ़ौरन खड़े हुए और गले लगा लिए। अब बताइए किसी को गले लगाने के लिए क्या पहले लेटेंगे क्या, मुआनका करते हैं, ईद पर मिलते हैं तो आप खड़े हो गए गले मिलते होंगे, तो पहले अगर कोई मेहमान आता हुआ ईद मिलने के लिए तो क्या आप उससे कहेंगे मैं तुम्हारे लिए खड़े नहीं हूँगा, तुम भी बैठ जाओ, बैठ के ईद मिलेंगे, गले मिलेंगे। पता चला कि गले मिलने के लिए, मुआनका करने के लिए पहले किसी के लिए खड़ा हुआ जाता है, और खड़ा होना ही अगर इस्लाम में जायज़ नहीं होता तो बड़ी दुश्वारी हो जाती, अब कोई बचेगा शिर्क से या हराम से, नहीं होगा। लेकिन यहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे हुआ, तलक्काहु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए, फ़ानक़हु और उनसे गले मिले, और क़ब्बला बैना ऐनैही और मोहब्बत से उनकी पेशानी पर बोसा दिया हुजूर ने, और ये फरमाया पता नहीं मुझे खैबर की खुशी ज़्यादा हुई है फ़तेह होने की या तुम्हारे आने की ज़्यादा खुशी हुई, खैबर भी फतेह हुआ है उसकी भी खुशी हुई है लेकिन तुम्हारे आने की खुशी कम नहीं है, मैं ये अंदाज़ा नहीं लगा पा रहा हूँ कि ज़्यादा खुशी खैबर से हुई है तुमसे हुई। ये हुजूर ने फरमाया, तो हुजूर का एक खड़ा होना काय के लिए था, क़याम फ़रहत खुशी के लिए खड़े हुए थे। अब आइए ये हदीस बहुत ही इबरत खेज़ हदीस है, जिसे हम कहते हैं क़याम इकराम इंसानी, इंसान का इकराम करना, इंसान की ताज़ीम करना, नफ़्सी इंसान की ताज़ीम करना, वो किसी मज़हब का हो, किसी फ़िरक़े का हो, वो औलाद आदम है, आदम की औलाद है, और आदम की औलाद को अल्लाह ने तमाम मखलूक पर शरफ दिया है, इज़्ज़त दी है, इकराम दी है, लक़द करमना बनी आदम, हमने बनी आदम को इज़्ज़त दी है, लिहाजा उसकी लाश भी दूसरे मखलूक की लाशों की तरह नहीं है कि बेहरमती हो जाए उसकी, बल्कि लाश तक की इज़्ज़त की जाएगी, किसका जनाजा है ये नहीं देखा जाएगा, बल्कि जनाजा है एक इंसान का, तो बहैसियत इंसान होने के लिए उसकी ताज़ीम करेंगे, कैसे करेंगे, देखिए ये भी बुखारी शरीफ की हदीस, बात बात में बुखारी शरीफ का हवाला दिया जाता है आपको, तो देखिए बुखारी शरीफ की हदीस है और किताब का नाम है किताबुल जनाइज और बाब है बाबुल क़याम लिल जनाजा, जनाजे के लिए खड़ा होना, यहाँ तो लोग जिंदों के लिए खड़े होने को ममनू करार दे रहे हैं और ये बाब कायम खड़ा हुआ है कि मुर्दों के लिए भी खड़ा हुआ जाएगा, बताइए बाबुल क़याम लिल जनाजा, जनाजे के लिए खड़ा होना। और हदीस नंबर भी याद रखिए 1245 हदीस नंबर है, क्या कहते हैं हुजूर, कहते हैं मर्रत, साहबी कहते हैं मर्रत बिना जनाजतुन, हमारे पास से एक जनाजा गुजरा, फ़काम अलहन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके लिए खड़े हो गए, वक़ुमना लहू, हम लोग भी खड़े हो गए। अब बताइए ये हदीस में एक जनाजे के लिए खड़ा हो जाना, यहाँ पर कौन सा क़याम है,
यहाँ पर क़याम है, क़याम इकराम इंसानी, एक इंसान की इज़्ज़त करना कि उसका जनाजा है। ये आम मखलूक का जनाजा नहीं है, ये उसका जनाजा है जिसको अल्लाह ने तमाम मखलूक पर इज़्ज़त और शरफ़ दिया है। अगरचे वो भटक गया है तो अल्लाह का बंदा ही है, तो आदम की औलाद ही, अगरचे उसने सही रास्ता इख्तियार नहीं किया, लेकिन जो आदम की औलाद का शरफ़ है वो तो उसे हासिल है। तो इंसानियत का तो एहतराम होना चाहिए कि भाई कम से कम आप अपने मज़हब का ना माने अपने दीन का ना माने, लेकिन ये तो माने कि मैं भी इंसान हूँ, आप ही इंसान हैं, तो कम से कम मानवता के हिसाब से ही मुझे इज़्ज़त दे दीजिए। तो एक मुर्दे की भी इज़्ज़त करना होगी। हुजूर फरमाते हैं, हुजूर मुर्दे को देखकर, जनाजे को देखकर खड़े हो गए, तो और ये फरमाया इज़ा रायतुमुल जनाजता, हुजूर फरमाते हैं ये मौत अटल हकीकत है और बहुत वहशतनाक है, लिहाजा इज़ा रए तुमुल जनाजता, हुजूर फरमाते जब तुम जनाजे को देखो, फ़कूमू, अगर बैठे हुए हो तो खड़े हो जाओ। देखिए ये बुखारी शरीफ का हदीस है, और बुखारी शरीफ का एक बाब है, बाबु मन कामल जनाजत यहूदियन। तो किसी ने जिक्र किया, या रसूलल्लाह ये तो यहूदी का जनाजा है, तो हुजूर ने फरमाया कि ये इंसान नहीं। बताइए हमारा मज़हब कितनी तज़ीम का हुक्म दे रहा है, कितनी इज़्ज़त का हुक्म दे रहा है। आज लोग जो जिंदों को इज़्ज़त नहीं देने पर जानते, और उसे मना करते हैं कि भाई रसूल की इज़्ज़त मत करो कि वो खुदा के बराबर ना हो जाए, कि उस्ताद की मत करो, कि माँ बाप की मत करो। यहाँ ये कहा जा रहा है कि माँ बाप की इज़्ज़त का आलम तो ये है कि अगर वो बूढ़े हो जाएं तो उनके सामने उफ तक मत कहो, और उनके लिए ऐसा कोई नाज़ेबा जुमला मत कहो जिससे उनके दिल शिकनी हो, बल्कि उनके लिए ये दुआ करोगे, क्या करोगे कि अल्लाहुम्मा रहमहुमा कमा, क्या है, कमा रब्बयानी सगीरा, ऐ अल्लाह इन पर ऐसा रहम कर जैसा इसने बचपन में हमारे ऊपर रहम किया, और उनके लिए जो है ज़िल्लत आजिज़ी इंकिसारी के पर बिछा देना है, परों से ताबीर किया है हर वक्त, ये इज़्ज़त की मामला है। तो एक जनाजे के लिए खड़ा होना ये भी क्या है, इकराम इंसानी है। अब कितने क़याम हो गए आपके सामने, तीन, बल्कि चौथा क़याम ये हो गया क़याम इकराम इंसानी। पहला क़याम जो हुआ वो क़याम इस्तक़बाल, दूसरा क़याम क्या हुआ, क़याम महब्बत, महब्बत के लिए खड़ा होना, तीसरा क़याम क्या हुआ, क़याम फरहत, चौथा क़याम क़याम तज़ीम, और पाँचवा क़याम क़याम इकराम इंसानियत। अब दो क़याम रह गए आपके, क़याम ज़िक्र, ज़िक्र के लिए खड़े हो जाना, ज़िक्र के लिए कोई क़ैद नहीं लगाई गई है। आप नमाज़ पढ़ेंगे तो नमाज की एक कैफियत है, एक हालत है कि आप खड़े होंगे, क़याम करेंगे, रुकू करेंगे, सजदा करेंगे, उसकी पूरी हालत है। लेकिन ज़िक्र के लिए कोई हालत, उसके लिए वज़ू करना भी ज़रूरत नहीं। क़याम के, नमाज के लिए, रोज़े के लिए तमाम कैदें हैं, लेकिन ज़िक्र के लिए अल्लाह ने कोई कैद नहीं लगाई है। नापाकी की हालत में तब भी ज़िक्र करेंगे आप, ज़िक्र करने की इजाज़त दी गई है। खड़े होकर भी जिक्र कर सकते हैं, बैठकर भी जिक्र कर सकते हैं, लेटकर भी जिक्र कर सकते हैं, पहलू के बल भी जिक्र करते हैं, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, जिस हालत में आप करेंगे वो आपकी तरफ से अल्लाह की बारगाह में हदिया हो, नजराना हो। अब इसमें देखिए अल्लाह फरमाता है इन्ना फ़ी खल्क़ समावाति वल अर्द, आसमान और ज़मीन की पैदाइश में और इनके घटने बढ़ने में, ये अक्ल वालों के लिए बड़ी इबरत की जगह है। इन्ना फ़ी खल्क़ समावाति वल अर्द वाख्तिलाफ़ अल-लैल वन-नहार लआयातिन लिउलिल अलबाब, ये अक्ल वालों के लिए बहुत निशानियां हैं, अलामत हैं कि आसमान अल्लाह ने कैसे पैदा किया है, ज़मीन कैसे पैदा की है। ये इख्तिलाफ़ लैल वन-नहार है कि कभी दिन बड़े होते हैं, कभी रातें बड़ी हुआ करती हैं, ये घटते रहते हैं, वो बढ़ती रहती हैं, ये सिलसिला सदियों से चला आ रहा है। ये निशानियाँ और अलामत किसके लिए हैं, अक्ल वालों के लिए। लेकिन अक्ल वाले हैं कौन, अक्ल वाले कौन हैं? तो फरमाया अल्लज़ीन यज़कुरून अल्लाह, जो अल्लाह का जिक्र करते हैं खड़े होकर भी, बैठ कर भी और लेट कर भी। तो अब अगर आप अल्लाह के जिक्र के लिए खड़े हो जाएंगे तो इसे क्या कहेंगे, क़याम ज़िक्र, क्या कहेंगे, क़याम ज़िक्र, अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं खड़े। ये हो गया छठा क़याम। अब एक क़याम रहता है क़याम सलाम, सलातुस्सलाम। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हम सलामती भेजते हैं तो सलातो व सलाम लेट कर भी कर सकते हैं, बैठ कर भी कर सकते हैं, कोई खड़े होकर सलाम, हम लोग ये नहीं समझते कि लाजिम और ज़रूरी है, लेकिन ये होता है कि खड़े होने में ज़रा ज़्यादा तज़ीम है, अज़मत है, इसलिए खड़े होकर सलातो व सलाम किया जाता है। बहुत से लोग ये समझते हैं कि अल्लाह के रसूल किसी महफिल में तशरीफ़ लाते हैं अपने जिस्म के साथ,
तो लोग खड़े होते हैं और खड़े होकर सलाम भेजते हैं, ये तो साबित नहीं। तो ये देखिए, हम अहले सुन्नत वल जमात का कहीं भी ये अकीदा नहीं है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने जिस्म के साथ किसी महफिल में तशरीफ़ लाते। हाँ, रूहानी तौर पर ये मुमकिन है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी महफिल में तशरीफ़ लाएँ, क्योंकि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि जिसने मुझे ख्वाब में देखा तो उसने हकीकतन मुझे देखा, क्योंकि शैतान कोई शक्ल इख्तियार कर सकता है लेकिन मेरी शक्ल में नहीं आ सकता। बताइए, तो अल्लाह के रसूल जो हैं अगर दिखाई दे रहे हैं ख्वाब के अंदर, तो आपका जिस्मे अथर मज़ार मुबारक के अंदर है, ये रूहानी है, मुतमस्सल है, तमसीली और मिसाली जिस्म हुआ करता है। तो अल्लाह के रसूल को अगर कोई देख रहा है ख्वाब के अंदर, तो वो ये ना समझे किसी और को देखा है, यह शैतानी वसवसा है, अल्लाह के रसूल ने इसको पहले ही ख़त्म कर दिया है। सही हदीस में आया कि उसने हकीकतन मुझे देखा है, कि शैतान को ये कुदरत ही नहीं है कि वो किसी और की सूरत तो बना सकता है, लेकिन अल्लाह के रसूल की सूरत कभी इख्तियार नहीं कर सकता। तो अब रूहानी तौर पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कोई बईद नहीं है, कहीं भी तशरीफ़ लिया है, लेकिन हम किसी ख़ास महफिल को कहें कि यहाँ तशरीफ़ ले आएँ तो उसके लिए दलील चाहिए, ये नहीं कह सकते हाँ बैठे हुए, नहीं नहीं, ये हमारा अकीदा नहीं है। हाँ, उम्मीद है कि अल्लाह के रसूल तवज्जो फरमाएँ तो किसी तरफ भी जा सकते हैं, इसमें कोई हर्ज की बात नहीं है। जब फरिश्तों को कुदरत दी जा सकती है, शयातीन को कुदरत दी जा सकती है, फरिश्ते एक फरिश्ता है, जहाँ चाहता है जिसकी चाहता है रूह कब्ज़ कर लिया करता है, शैतान है पूरी दुनिया में सबको वरगला रहा है, उसकी कुदरत का आलम तो आप जान ही रहे हैं क्या होता है, पल भर में आपके दिल की हालत बदल दिया करता है, ये इतनी कुदरत है। तो जो अल्लाह के महबूब हों, जिनकी वजह से अल्लाह ने आसमान और ज़मीन को पैदा किया हो, उनको अगर ये ताकत दे दे कि पल भर में वो कहीं तशरीफ़ ले जाएँ, तो इसमें कोई बईद की बात नहीं। लेकिन हमारा अकीदा ये है कि हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारगाह में सलातो सलाम पढ़ते हैं और उनके अदब में पढ़ते हैं, ताज़ीमन पढ़ते हैं, और ये खड़े होकर पढ़ना कोई ममनू नहीं है, क्योंकि एक कैद लगाई नहीं कि जिक्र सलाम भी है। अब सलाम अगर खड़े होकर पढ़ दिया जाए तो लोग कहते हैं लो भाई अल्लाह का जिक्र बैठ के और रसूल की ताज़ीम खड़े होकर कर रहे हैं, तो देखिए अल्लाह का जिक्र भी खड़े होकर भी कर रहे हैं, क़याम क्या कर रहे हैं खड़े होकर कर रहा नहीं कर रहे हैं, अल्लाह का जिक्र भी खड़े होकर किया जा रहा है, बैठ के भी किया जा रहा है, लेट के भी किया जा रहा है। इसी तरह अल्लाह के रसूल पर सलातो सलाम अत्तयात में बैठ कर पढ़ते हैं, और महफिल के ख़त्म होने के बाद जो हम सलातो सलाम पढ़ते हैं तो वो क्या पढ़ते हैं, खड़े होकर पढ़ते हैं। क्यों? क्योंकि ये सलातो सलाम हमने नहीं कहा है, बल्कि अल्लाह ने खुद हुक्म दिया है कि या अय्युहल लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा, ऐ ईमान वालो मेरे रसूल पर सलातो सलाम फिर वह तस्लीमा कैद लगाइए, बहुत कसरत के साथ सलातो सलाम पढ़ो। जब फरिश्ते आया करते थे हुजूर की बारगाह में तो सलाम किया करते हो, कैसे पेश किया, अल्लाह आपको सलाम कहता है, फरिश्ते अल्लाह का सलाम लेकर आते हैं। और बार बार कुरान में आप पढ़ेंगे सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन, जब अल्लाह खुद कह रहा हो सलामती हो, किस पर सलामती हो, मेरे रसूलों को सलामती हो, तो अगर अल्लाह सलामती अपने रसूलों पर भेज रहा है और आखिरी पैगंबर को भेज रहा है, तो अगर हम उस सलामती में खुद शरीक हो जाएं कि अल्लाह हमारी जानिब से सलामती भेज दे, तो कौन सा मज़ाक की बात है। तो खड़े होकर सलात व सलाम पढ़ना ये बिदअत नहीं है, ये ममनू नहीं है। तो आज जो उन्होंने सवाल किया उसके ज़िम्मे में कितनी हदीसें मैंने आपके सामने पेश कर दी, और ये बुखारी की हदीस है, आपने सिर्फ़ एक हदीस को देखा कि उसमें आ गया मना, जबकि हदीस के अल्फाज ये बता रहे थे कि जो आदमी तकब्बुरन इतरा कर फ़ख्र करते हुए ये चाहे कि लोग उसकी इज्जत करें तासीम करें और खड़े हो उसके लिए हलाकत है, लेकिन जिसकी ख्वाहिश नहीं है, जिसकी मर्ज़ी नहीं है, जो बैठने वालों पर नाराज़ नहीं होता है, जो ख़ुद नहीं चाहता है लोग, अपने आप उसकी इज्जत व तौक़ीर करते हैं, तो इस पर यह हदीस मामूल नहीं होगी। और एक हदीस देखकर जो दसियों हदीसें हैं क़याम की वो आप भुला देते हैं। पता ये चला कि अपने मतलब की बाज़ लोग देख लेते हैं, अपने मतलब की जहाँ मिलती होती है उसी को पेश कर देते हैं, और जो दलील उनके ख़िलाफ़ जाती है उसे छुपा लेती, इसके वही बात हो जाएगी जैसे कि जो कौम नाप तोल किया करती थी, देने के बाँट अलग रखा करती थी और लेने के बाँट अलग रखे। हमारे पास देने और लेने के बाँट यकसा हैं, हमने वो हदीस का इनकार नहीं किया, पहले उस हदीस के हमने माना बताया, उसका नंबर बताया कि आपकी हदीस सही है, लेकिन जो माना आप समझ रहे हैं अगर वो माना मान लिए जाए तो पूरी इंसानियत दुश्वारी मुब्तला हो जाएगी, और कोई रूए ज़मीन पर जो है मुवाहिद मौजूद नहीं होगा, और सब हरामकारी मुब्तला होंगे। क्यों? क्योंकि आज तमाम स्कूलों का निज़ाम, तमाम मदारिस का निज़ाम और तमाम महफिलों का निज़ाम ये है, कोई भी बुलंद बाला शख्सियत तशरीफ़ लाती है तो ताज़ीमन लोग खड़े हो जाते हैं।
आप अंदाज़ा कीजिए, ये तो इज़्ज़त वाले लोग हैं, सूफ़िया कराम हैं, औलिया कराम हैं, उलमा कराम हैं, मुहद्दिसीन जिनके लिए खड़े हो जाते हैं, लोग दुनियादारों के लिए खड़े हो जाते हैं, और ये ममनू नहीं है। आज वो रैलियाँ हो रही यूंग नेताओं की, जाके देखिए जैसे हेलीकॉप्टर उतरता होगा और नेता स्टेज पर जाता होगा, सारी पब्लिक खड़ी हो जाती है, क्या सब मुश्रिक हो गई, सब हराम हो गया। तो ताज़ीमन किसी के लिए खड़ा होना, आज जो ऑफिसर आप दफ्तरों में होते होंगे देखते होंगे, आपसे बड़ा ऑफिसर आ गया, आपका अधिकारी आ गया, तो आप ताज़ीमन उसके लिए खड़े हो जाते हैं। अगर नहीं खड़े हो जाएंगे तो बेअदब कहलाएंगे, बड़ा घमंडी है, और नौकरी जाने का भी इम्कान रहेगा। तो ये खड़ा होना किसी के लिए ये इबादत नहीं है। अगर खड़े होने को आप इबादत मान लेंगे तो फिर कौन किसके लिए बचेगा। और मैंने इबादत की कितनी शक्लें बताईं कि इबादत अलग चीज़ है और ताज़ीम अलग चीज़ है। तो इस बात को अपने जहन में रखिएगा कि खड़ा होना, दस्त बोसी करना, कदम बोसी करना, किसी की इज्जत करना, ताज़ीम करना, इसने तो इस्लाम ने इसका हुक्म दिया है और ये फरमाया है लैसा मिन्ना मल्लम यरहम सगीरना वलम युवक्किर कबीरना। वो तो मुसलमान है ही नहीं, उसका तो इस्लाम से कोई ताल्लुक़ नहीं है, जो छोटों पर शफ़क़त नहीं करता है, बड़ों की इज्जत नहीं करता है। तो बड़ों की इज्जत करना, ताज़ीम करना, ये इस्लाम का उसलूब है। उस सीरत की किताबों में लिखा हुआ है कि दाई हलीमा तशरीफ़ ला रही हैं तो सरवरे कायनात जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वालदा की इकराम में खड़े हो जाते थे और अपनी चादर मुबारक उनके लिए बिछा दिया करते थे। यह हमें दर्स दिया है कि मैं तमाम रसूलों का इमाम हूँ, आखिरी नबी हूँ, अल्लाह का महबूब हूँ, मैं अपनी वालदा की इतनी ताज़ीम करता हूँ, ऐ मेरे उम्मतियों तुम भी ताज़ीम किया करो। तो हज़रात ये सिरे से बात गलत है जो हदीस हम पेश कर रहे हैं, और ये वरगलाया जाता है कि हुजूर ने तो मना कर दिया था खड़े होने से, ये लोग खड़े होते हैं, ये तो हुजूर की सुन्नत की मुखालिफत करते हैं। तो पता ये चला इस दर्स के अंदर कि उस हदीस का सही माना वो नहीं समझ सके। अगर सही माना समझ जाते या जानबूझ के वो बरगलाने के लिए कर रहे हैं, क्योंकि इतनी हदीसें जब मौजूद हैं उन हदीसों पर नज़र नहीं गई। अगर उन हदीसों की ममानत होती और वो हदीसें वही बुखारी मुस्लिम की हैं, उससे ऊंची किताब की हैं, और उसके अलावा तिर्मिज़ी की भी क़याम की हदीसें, लोगों ने बाप कायम कर रखे हैं, जनाजे के लिए खड़ा हुआ जा रहा है, और क़याम की एक किस्म नहीं बल्कि सात किस्में बयान की गई हैं, तो सिर्फ नमाज के क़याम को देख ले रहे हैं कि वो इबादत का क़याम है, लिहाजा ये क़याम किसी के लिए नहीं होगा, तो आदमी बहुत दुश्वारी मुबतला हो जाए। अल्लाह तबारक व ताला हमें सही समझ अता फ़रमाए, सही फ़िक्र अता फ़रमाए, और दीन पर सही चलने की तौफीक अता फ़रमाए। आमीन वा खुदावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।